नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल मेडिसिन केयर एके में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं झंडू कंपनी द्वारा बनाए गए कफ सिरप के बारे में। यह 5 रुपये की बिक्री में उपलब्ध है और यह एक पूरी तरह से आयुर्वेदिक आइटम है। दोस्तों, इससे होने वाले फ़ायदे के बारे में हम बात कर लेते हैं। ये सभी प्रकार की खांसी के लिए लाभदायक है, साथ ही जुकाम में भी लाभ देगा आपको। पूरी तरह से आयुर्वेदिक आइटम है। तुलसी, पिपली, यष्टि मधु, हरिद्रा, शुंठी, पीपरमिंट, लवंगा आदि औषधियों का मिश्रण इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। वहीं इसका प्राइस की बात कर लेते हैं। 180 रुपये का बॉक्स है पूरा। वहीं आपको मार्केट में कुछ दुकानदार आपको लूज पैक में भी 5 रुपये में आपको दे सकते हैं आसानी के साथ। इसका बॉक्स हम यूज़ कर रहे हैं, यहाँ पर आप इसको देख सकते हैं। कुछ इस तरह का पाउच और उसके अंदर 5 रुपये का आपको देखने का मिलेगा। यह इसको सर आपको हम बता देते हैं, इसको पूरी एक बार की डोज में आपको लेना है ताकि इसका पूर्ण आपको लाभ मिल सके। पूर्ण लाभ प्राप्त करने के लिए पूरा पाउच आपको एक बार में यूज़ करना होगा। यदि आप इसको रख देंगे 2 टाइम के लिए तो यह बेकार हो जाएगा, खुला पाउच बेकार हो जाएगा। इसीलिए इसको एक बार में ही यूज़ करें। दूसरी बात यह है कि इसको सुबह शाम आप यूज़ करें। इसका पूर्ण लाभ लेने के लिए हो सके तो गुनगुने पानी का यूज़ करें पूर्ण रूप से खांसी को समाप्त करने के लिए। दोस्तों, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपकी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।